हेलो दोस्तों, स्वागत है फिर से आपके अपने चैनल अमेजिंग वर्ड्स में। दोस्तों आज की वीडियो कमाल की वीडियो होने वाली है, क्योंकि इसमें एक ऐसी एप्लीकेशन का बताने वाला हूँ जिसके द्वारा आप अपने रूठे हुए दोस्तों को, उदास दोस्तों को हंसा सकते हैं। अगर आप कॉमेडियन हैं, आप लोगों को हंसाना चाहते हैं, तो ये वीडियो खासतौर से आप ही के लिए, क्योंकि इस वीडियो में एक ऐसी एप्लीकेशन बारे में बताने वाला हूँ जिसके द्वारा अपने रूठे हुए दोस्तों को, उदास दोस्तों को हंसा सकते हैं। वैसे हंसाने का टैलेंट आपके अंदर है, लेकिन इस एप्लीकेशन के द्वारा आपको ज़्यादा हंसा सकते हैं। तो इस एप्लीकेशन का वर्क क्या है, कैसे करके हंसाना है, इसमें एप्लीकेशन में आपको कुछ थोड़ा सा डिटेल देता हूँ, बाकी मैं अपने मोबाइल पे दिखाऊंगा आपको। इस एप्लीकेशन के द्वारा आप एक बात का साउंड जनरेट होता है। एप्लीकेशन पार्टी एप्लीकेशन है, इसके द्वारा बात का साउंड जनरेट होता है। आप उसमें बात का साउंड को टाइमिंग सेट करके कहीं दोस्तों के साथ बैठ सकते हैं, बैठ जाए, और उसके बाद फिर थोड़ी देर बाद बात का साउंड जब निकलेगा तो लोग ये सोचेंगे ना पाद आया। लोग को जो उदास मन है या उदास चेहरा है वो थोड़ा सा एकदम हंस खिला उठेगा। तो इसके द्वारा आप उनके चेहरे पर मुस्कान ला सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को कहाँ से इंस्टॉल करना है, कैसे कैसे वर्क करना है, तो उसके लिए बने रहिए इस वीडियो में लास्ट तक, तभी आपको पता चलेगा इस वीडियो को कैसे वर्क करना है, क्या क्या करना है। उसके लिए आपको चलिए मैं चलता हूँ आपके मोबाइल की स्क्रीन पर, वहाँ पर आपको पूरा लाइव करके दिखाऊंगा कैसे इसमें वर्क करते हैं। तो चलिए लेट्स बिगिन स्टार्ट। तो दोस्तों मैं यहाँ पर आ चुका हूँ अपने मोबाइल की स्क्रीन पर, और यहाँ पर मैं चलता हूँ प्ले स्टोर पर। प्ले स्टोर पर आपको सर्च करना है फार्ट फ्रैंक, FART फार्ट फ्रैंक सर्च करना है। सर्च करने के बाद आपको एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है। मैंने पहले से इंस्टॉल कर रखी है इसे, इसलिए मैं इसे ओपन करता हूँ। यहाँ से ओपन करने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ इसमें कैसे करके आप इसे फ्रैंक कर सकते हैं। चलिए प्ले बटन पर क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं अलग अलग तरह के साउंड है। चलिए आपको साउंड लास्ट सुना देते हैं। पहले ये देखिए साउंड इस तरीके, पहला साउंड, दूसरा साउंड, ये तीसरा साउंड, ये चौथा साउंड, पाँचवा साउंड, ये छठा साउंड, ये सातवां साउंड, ये आठवां साउंड, ये नौवां साउंड। इसमें कमाल के साउंड है, आपके जो फाइटिंग साउंड है बहुत कमाल के हैं। और यहाँ पर आप आ सकते हैं बॉम्ब पर। दोस्तों मोबाइल की टॉर्च से आप अपने दीवार पर कोई भी वीडियो बिल्कुल आसानी से देख सकते हैं, क्योंकि इस ऐप में एक प्रोजेक्टर दिया। क्लोज कर देना है और चलिए हम चलते हैं अपनी फिर से स्क्रीन पर जो काम कर रहे हैं। अब यहाँ पर आप जो है टाइम सेट कर सकती हैं, किस टाइम बाद आपको पार्ट मारना है। चलिए मैं यहाँ पर स्टार्ट पे, यहाँ पर टाइम इन सेकंड लिखा है, यहाँ पर हम सेकंड में लिख सकती हैं। चलिए मैं यहाँ पर 5 सेकंड का टाइम लगा के आपको दिखाता हूँ। 5 सेकंड टाइम लगा के स्टार्ट करता हूँ। अब 5 सेकंड बाद आपने चाहे मोबाइल को लाइट ऑफ करके रख दें, चाहे कैसी, ये बोलना शुरू हो जाएगा। देखा आपने, इस तरीके से बोलना शुरू हो जाता है। आप कितने मिनट का टाइम लगा के अपने मोबाइल की स्क्रीन को ऑफ करके अपने पास रख लें, और फिर थोड़ी देर बाद ये सब्जी बोलेगा तो लोग ये समझेंगे जैसे पाला है। लोग हंसी कि लोगों को हंसी छूटेगी, और इस तरीके से आप लोगों को उदास चेहरे पर हंसी ला सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी इसके लिए कमेंट में कमेंट जरूर करें, और अगर मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक और अपने चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलता हूँ इस तरीके अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए